भाई आज सब लोग काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुके हैं और हम रह चुके हैं पीछे, क्योंकि हमें लगाना था यार माउंट। ये कौन सी बात हुई। सब लोग यार काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुके हैं, हमें काफ़ी तेज़ी के साथ जाना पड़ेगा। माला निकला बहुत तेजी के साथ में, ज़्यादा देर नहीं निकल सकता ये, मैं इसको स्पीड यूज़ करूँगा। भाई दोनों लोग मिल गए मेरे साथ। भाई साहब कल से गाड़ी के ने
बार हो जाए एक बार। आज बगल में ही चल रहा है। ओ भाई साहब, ऐसा ऐसे हो सकता है? मैं सॉफ्ट कॉर्नर में तो लगा, बात बिल्कुल ही बगल में चल रहा है। ओ भाई क्या हो रहा है? 145 140 चलिए जाएगा। भाई साहब निकल जाएंगे। और ये भाई साहब काफी ज्यादा अच्छे तरीके से चल देगा। बाइक वाला वाइजर तो काफी ज्यादा सहूलियत हो जाती मुझे। ओ भाई साहब दोनों ने लगभग बराबर चल रही थी, तो काफी ज्यादा मजा आ गया। कल शीशे का दिखे मैं। तो इतनी लॉन्ग रेस होनी चाहिए तब यार बाइक का पोटेंशियल समझ में आता है। 146 तक ही गई मुझे लगता है। इतना ज़्यादा लंबा स्ट्रेच लेना पड़ा। ये एक्सेस कॉलेज की डस भाई नहीं लंबे डालना। हाँ ठीक है भाई, पहुँच जाओ। एक पॉइंट है ना, अब बहुत कम 15 किलोमीटर है घर यहाँ से। यहाँ रुकना है इधर मोड़ में, ठीक है।